दोस्तों आज हम मैकेनिकल इंजीनियरिंग में की बात कर रहे हैं और मैकेनिकल इंजीनियरिंग में मशीनिंग टाइम की बात करेंगे। दोस्तों मशीनिंग टाइम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। इसमें किसी कार्य को करने में कितना टाइम लगेगा, उसकी टर्निंग में कितना टाइम लगेगा, उसको कंप्लीट मशीनिंग में कितना टाइम लगेगा, उसकी हम लोग बात करते हैं। तो इसके लिए बेसिकली हमारे पास फॉर्मूला है एक। वो फॉर्मूला क्या कहता है? लेंथ ऑफ जॉब इनटू नंबर ऑफ कट्स होल डिवाइडेड बाय फीड इनटू आरपीएम। दोस्तों लेंथ ऑफ वर्क जो है वो हमारा यहाँ पे मिलीमीटर में दिया गया है। नंबर ऑफ कट्स यानी कि उस कार्य को हमने एक कट में पूरा करना है, दो कट में पूरा करना है, तीन कट में पूरा करना है, तो जितने भी नंबर ऑफ कट्स आएंगे हम लोग कैपिटल एन की जगह पे वो रख देंगे। दोस्तों स्मॉल एन होना चाहिए यहाँ पर, जो ये दिया हुआ है ये स्मॉल एन इजकल टू नंबर ऑफ कट्स है। और एफ जो है वो फीड है, फीड मिलीमीटर पर रेवोल्यूशन में है। और ये जो कैपिटल एन है यहाँ पर ये आपका आरपीएम है, कितने आरपीएम पे हम लोग, तो यहाँ पर ये जो एन दिया गया है यहाँ पर इसको आप स्मॉल एन कर लीजिएगा। अब टर्निंग टाइम कितना लगता है किसी कार्य को करने में वो हम कैलकुलेट करेंगे। दोस्तों हमारे पास कोई 150 मिलीमीटर लंबा जॉब है और उसको दो कट में 0.1 मिलीमीटर पर रेवोल्यूशन की फीड से, और आरपीएम यदि हम 100 रखें तो उसको टर्निंग में कितना टाइम लगेगा उसकी हमें कैलकुलेशन देख लेते हैं। लेंथ 150 मिलीमीटर जो हमें क्वेश्चन में दिया गया है, स्मॉल एन नंबर ऑफ कट्स है, दो हैं हमारे पास, फीड 0.1 मिलीमीटर पर रेवोल्यूशन है, और एन आरपीएम 100 आरपीएम है। अब जो ये फॉर्मूला है हमारे पास एल इंटू एन होल डिवाइड बाय एफ इंटू कैपिटल एन, तो ये सारी वैल्यूज़ जब हम फॉर्मूले में पुट करते हैं और सॉल्व करते हैं तो हमारा आंसर 30 मिनट्स आ रहा है। दोस्तों टर्निंग टाइम हमेशा हम लोग मिनट्स में निकालते हैं। एक और हमें यहाँ पे एग्जांपल दिया गया है। हमें टर्निंग टाइम निकालना है जब कार्य का व्यास 30 मिलीमीटर है, उसकी लंबाई 120 मिलीमीटर है, और एक ही कट में 0.15 मिलीमीटर पर रेवोल्यूशन की फीड से कटिंग करनी है। और यहाँ पर हमें आरपीएम नहीं दिया गया और कटिंग स्पीड 30 मीटर पर मिनट दिया गया है। दोस्तों इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें कटिंग स्पीड के फॉर्मूले से सबसे पहले आरपीएम निकालने होंगे, और उसके बाद जो टर्निंग टाइम का फॉर्मूला है उसमें हमें वो आरपीएम पुट करके फिर हमें टर्निंग टाइम निकालना पड़ेगा। तो हमें क्या क्या दिया गया है? लेंथ दी गई है 120 मिलीमीटर, डायमीटर 30 मिलीमीटर दिया गया है, स्मॉल एन नंबर ऑफ कट्स है वो 1 ही मिलीमीटर दिया गया है, और जो फीड है वो 0.15 मिलीमीटर पर रेवोल्यूशन दी गई है, और कटिंग स्पीड 30 मीटर्स पर मिनट हमें दिया गया है। जैसा कि मैंने बताया कि हमें आरपीएम निकालना पड़ेगा कटिंग स्पीड के फॉर्मूले से, तो यहाँ पर हम लोगों ने कटिंग स्पीड के फॉर्मूले में वैल्यूज़ पुट करके आरपीएम निकाले हैं जो हमारे 318 आरपीएम के लगभग आ रहे हैं। अब इस 318 आरपीएम को बाकी सारी वैल्यूज़ के साथ में टर्निंग टाइम के फॉर्मूले में जब हम पुट करते हैं तो टाइम हमारा निकल रहा है 2.51 मिनट्स। देखिए 2.51 मिनट्स। अब यानी कि 2.5 मिनट हमारा आंसर आ रहा है, लेकिन यदि हम इस मिनट्स को मिनट्स और सेकंड में कन्वर्ट करें तो 2 मिनट्स और 0.51 मिनट्स 30 सेकेंड आ जाता है। तो 0.51 मिनट्स को हम लोग डिवाइडेड बाई 100 इंटू 60 से करके हम लोग सेकंड में कन्वर्ट कर सकते हैं, यानी कि 0.51 मिनट डिवाइडेड बाई 100 इंटू 60, तो तकरीबन 30 सेकेंड आता है। तो 2 मिनट 30 सेकेंड हमारा आंसर हो गया। दोस्तों नेक्स्ट चीज़ है हमारे पास मटेरियल रिमूवल रेट, यानी कि यूनिट टाइम में कितना अमाउंट में मटेरियल हम लोग जॉब की सरफेस से चिप्स के फॉर्म में हटा रहे हैं। दोस्तों इसको हम लोग क्यूबिक मिलीमीटर पर मिनट में या क्यूबिक मीटर पर आवर में प्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर एक फॉर्मूला दिया गया है क्यूबिक मीटर पर मिनट, और यहाँ पर एक मैंने उसको काट दिया है, तो क्यूबिक मीटर पर आवर में हम लोग मटेरियल रिमूवल रेट निकाल सकते हैं। नॉर्मली केस में हम लोग
क्यूबिक मिलीमीटर पर मिनट के केस में हम लोग निकालते हैं। तो इसके लिए हमारे पास 3 चीज़ें, कटिंग स्पीड, फीड और डेप्थ ऑफ कट, इन तीनों को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा मटेरियल रिमूवल रेट निकलता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है और बहुत सारे लोगों को शायद ये पता भी नहीं होता, और कितना मटेरियल हम लोगों को काटना है, किस रेट से काटना है, उससे हम लोग डिसाइड कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर फॉर्मूले में हम लोगों को ये बात ध्यान रखने वाली है कि कटिंग स्पीड हम लोग मीटर्स पर मिनट में रखते हैं, तो फीड और डेप्थ ऑफ कट मिलीमीटर में दिया जाता है हमेशा, और कटिंग स्पीड मीटर्स में है। तो मीटर्स को मिलीमीटर में कन्वर्ट करने के लिए हमें 1000 से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पे फॉर्मूले में दिया है कि कटिंग स्पीड के साथ में हम लोगों ने 1000 के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, तो कटिंग स्पीड, फीड और डेप्थ ऑफ कट इंटू 1000। जब कटिंग स्पीड आपकी मीटर्स पर मिनट में दी गई हो तब ये कंडीशन हमें अप्लाई करनी है। तो फॉर्मूला में यहाँ पे कटिंग स्पीड मीटर्स पर मिनट में दिया गया, मिलीमीटर पर रेवोल्यूशन में फीड दी गई है और डेप्थ ऑफ कट मिलीमीटर में दिया गया है। दोस्तों यहाँ पर एक न्यूमेरिकल सॉल्व करके दिखाया गया, एक एग्जांपल दिया गया है। हमें मटेरियल रिमूवल रेट निकालना है जब डायमीटर 30 मिलीमीटर का है, आरपीएम 100 रखे हैं, फीड हमने 0.1 मिलीमीटर पर रेवोल्यूशन रखी है। तो हमें निकालना है कि मटेरियल रिमूवल रेट क्या था। तो डायमीटर 30 मिलीमीटर है, आरपीएम 100 आरपीएम है और फीड 0.1 मिलीमीटर पर रेवोल्यूशन है और डेप्थ ऑफ कट 1 मिलीमीटर रखा है। दोस्तों जो डेप्थ ऑफ कट है वो 1 मिलीमीटर रखा है हम लोगों ने। तो इसको जब हम फॉर्मूले में पुट करते हैं तो 1000 इंटू कटिंग स्पीड इंटू फीड इंटू डेप्थ ऑफ कट। तो अब आप नीचे देख रहे होंगे जब कैलकुलेशन मैंने की है तो 1000 को हटा दिया है, और कटिंग स्पीड में पाई डी एन होता है, तो पाई डी और एन तीनों की वैल्यू रख दी है यहाँ पे। अब क्योंकि डी यहाँ पर मिलीमीटर में था और कटिंग स्पीड को अगर हम एक्चुअल में देखें तो उसका फॉर्मूला पाई डी एन बटे 1000 होता है। तो 1000 से 1000 कटने के बाद में पाई डी एन इंटू फीड इंटू डेप्थ ऑफ कट बचेगा। तो वहाँ से हमारा मटेरियल रिमूवल रेट 942.857 क्यूबिक मिलीमीटर पर मिनट निकल के आता है। तो हमारा मटेरियल रिमूवल रेट इस केस में 942.857 क्यूबिक मिलीमीटर पर मिनट निकल के आ रहा है। इसी प्रकार से एक और एग्जांपल दिया गया है यहाँ पर, मटेरियल रिमूवल रेट निकालना है। वर्कपीस का डायमीटर 40 मिलीमीटर है, कटिंग स्पीड 30 मीटर पर मिनट रखी गई है, फीड 0.15 मिलीमीटर पर रेवोल्यूशन की रखी है और डेप्थ ऑफ कट 1 मिलीमीटर का रखा है। तो मटेरियल रिमूवल रेट क्या होगा ये हम जान लेते हैं। डायमीटर ऑफ वर्क है 40 मिलीमीटर, कटिंग स्पीड 30 मीटर पर मिनट रखी है, फीड 0.15 मिलीमीटर पर रेवोल्यूशन रखी है और डेप्थ ऑफ कट 1 मिलीमीटर है। तो यहाँ पर हम लोग, क्योंकि कटिंग स्पीड डायरेक्ट हमें 30 मीटर पर मिनट दी गई थी, इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर 1000 को एज इट इज छोड़ा है। 1000 इंटू कटिंग स्पीड इंटू फीड इंटू डेप्थ ऑफ कट, 1000 गुणा 30 गुणा 0.15 और गुणा 1। इस प्रकार से हमारा मटेरियल रिमूवल रेट 4500 क्यूबिक मिलीमीटर पर मिनट निकल के आया। तो यहाँ पर हम लोग देख पा रहे हैं कि मटेरियल रिमूवल रेट इस फॉर्मूले से इस क्वेश्चन के लिए 4500 क्यूबिक मिलीमीटर पर मिनट निकल के आया। दोस्तों ये पैरामीटर्स अगर आपको थोड़ा भी समझ में आए हों, अच्छे लगे हों, तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि इंस्टेंट नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।